मेरी इंतहा निगारिश यही है तेरे नाम से इब्तिदा कर रहा हूँ अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वसलाम अला रसूल करीम अल्लाह के रसूल सलासलाम मस्जिद नबवी में तशरीफ़ फरमा है सहबा कराम बैठे हुए हैं ये भी याद रहे कि जिस तरह जब अदीस आती हैं तो वो साहबा का एक ही मजमा नहीं होता था जो रसूल अल्लाह वसम के साथ होता था मख्तलफ़ मे पर मुख्तलिफ मख्तलिफ़ा मौजूद भी होते थे गैर हाजिर भी होते थे और उसकी सबसे बड़ी सनद ये है जो रिवायत में आती है कि हजरत हज़रतमर और एक दूसरे साहबी ने ये तय किया हुआ था कि अगर किसी दिन मैं ना हूँ तो आप वो बातें वो रिवायतें वो अदीस याद कर लिया करें और मे मुझे बाद में सुना दिया करें तो इस वक्त भी ना जाने कौन कौन से सहाबा मौजूद हैं अचानक अल्लाह के रसूल सलाम ने फरमाया कि अभी जो शख्स मस्जिद में दाखिल होगा वो जन्नती है अल्लाह अकबर क्या मुकद्दर होंगे उस शख़्स के लोगों ने देखा थोड़ी देर में कोई एक शख्स मस्जिद नब में दाखिल हुआ लाजिम है साहिब ईमान है अल्लाह के रसूल के दीदार किए हुए हैं तो साहबा में से है लोगों ने देख लिया उसे वो गाले बनाया नमाज़ पढ़ी क्या किया चला गया होगा काफ़ी दिन के बाद फिर ऐसा ही एक लम्हा है रसूल सलाम की महफ़िल जमी हुई है साहबा मौजूद है आप कुछ उन्हें बता रहे हैं अचानक फिर फरमान फिर फरमान नबवी रसूल अलैहि वसल्लम के दहन मुबारक से जारी होता है कि इस वक्त जो शख़्स मस्जिद में दाखिल होगा वो जन्नती है ये सहाबी जो आज भी मौजूद थे कहते हैं मैंने गौर किया कि ये वही शख़्स है अल्लाह अकबर दो मरतबा एक ही आदमी के लिए अल्लाह के रसूल रसोल सलाम ने है बशारत फरमाई वो भी कहते हैं काफ़ी दिन के बाद फिर ऐसा हुआ कि मैं रसूल ला सल्ला वसलम की खिदमत अगद में हाजिर हूँ अचानक फिर आप फरमाते हैं कि इस वक्त जो मस्जिद में शख्स दाखिल होगा ये जन्नती है और ये साहबी कहते हैं कि मैं जैसे ही मैंने गौर किया दरवाज़े की तरफ़ एक शख्स जो दाखिल हुआ वो वही शख़्स था जो दो बार पहले भी जिसके मुतिकल्ला के रसूल सलाम ने जन्नति होने की बशारत दी थी और ये शख्स ना तो उन चार अजीम साहबा में से था जिन्हें हम खुलफ राशिदीन के नाम से याद करते हैं ना ही उन दस मुकद्दर के सिकंदर सिकंदर तो बहुत हल्का लफ्ज़ है मुकद्दर के शहनशाह थे वो दस अशर मुबरा जिनके लिए अल्लाह के रसूल सलाम ने इस ज़िंदगी में फ़रमाया था कि ये जन्नती हैं ये शख्स उनमें उनमें से भी नहीं था ये साहबी कहते हैं मेरे दिल में हसरत पैदा हुई अल्लाह ऊपर कि इस भाई से मिलूं तो सही इसकी वो कौन से अमल हैं जो इस ज़िंदगी में अल्लाह के रसूल ने तीन मरतबा इसके लिए फरमाया कि ये शख्स जन्नती है मौका मिला तो मैंने कोई उज़र तराशा ऐसा जिससे ालिबा वो भाई भी मतमिन हो जाए कि ये उज़र वाक़ काबिल है इसका कि मैं कुछ दिन आपके साथ रहना चाहता हूँ रात को आपके घर ना उस साहबी ने इजाज़त दे दी ये साहबी कहते हैं कि मैं एक रात रहा और चौकन्ना रहा कि देखूँ ये मेरा भाई ऐसी क्या इबादतें करता है मैं और ये नमाज़ पढ़कर आए सो गए रात के किसी हिस्से में वो नहीं उठा ऐसा ही जैसा फ़जर के लिए उठा मैं और वो उठे नमाज़ पढ़ने गए दो तीन रातों तक यही मामूल रहा मैंने उसमें कोई चीज़ ऐसी नहीं देखी कि अल्लाह के रसूल सलाम ने ये अजीम बशारत इस शख़्स को दी है ना तीन दिन हो गए मैंने इससे कहा कि भाई मुझे कोई मसला नहीं था तेरे पास रहने के लिए एक बात जिसने मुझे मजबूर किया आप के पास रहने के लिए वो ये थी कि अल्लाह के रसूल अ सलातम ने तीन मरतबा ये बशारत दी आपके लिए उस शख्स की खुशी का क्या ठिकाना होगा जब उसने ये सुना होगा कि अल्लाह के रसूल अलह सलात सलाम ने उसके लिए जन्नत की बशारत फरमाई ये कहने लगे मैं मालूम ये करना चाहता था कि आपका ऐसा कौन सा अमल है मैंने तीन दिनों में देखा ऐसा कोई भी अमल नहीं आपने तो नहीं किया ये तो वही अमल है जो हम भी कोशिश करते हैं कि करें ना हम सा सारे हम दोस्त हम भाई हम साहब यही कोशिश करते हैं क्या तुझ में ऐसी क्या खासियत है कौन सा अमल है तेरा वो साहब ही थोड़ी देर चुप रहे कहने लगे मेरे भाई देख लिया आपने गौर भी किया होगा कि मैं तो आप ही के साथ होता हूँ नमाज़ें आपके साथ पढ़ता हूँ घर में भी आके आपने देख लिया जैसे मैं लेटा आप भी लेट गए मैं भी सो गया आप भी सो गए मेरा ऐसा कोई कमल नहीं फिर सोच कर कहने लगा हाँ एक बात ज़रूर है मैं जब हल्ला अकबर मैं जब रात को सोता हूँ तो सोचता हूँ कि किसी मुसलमान के लिए मेरे दिल में कोई कुदूरत तो नहीं है किसी मुसलमान के लिए मेरा दिल सिहा तो नहीं हुआ हुआ किसी मुसलमान की कोई बुराई मुझे खटक तो नहीं रही किसी ने मुझ पर ज्यादती की कुछ कहा कोई कदूरत मेरे दिल में हो अगर होती भी है तो मैं हर रात को ये दुआ करता हूँ कि अल्लाह मैंने उसको माफ़ किया मेरे दिल से एक कुत निकाल दे सिर्फ यह अमल है कि मेरा ऐसा ना वक़्त मेरे भाइयों मेरे अजीज़ हो आज के इस पुरफतन दौर में हम सब को मुझे भी आपको ये देखने की ज़रूरत है क्या हम भी जब रात को सोते हैं तो हर किसी की कदूरत हर किसी की कालक अपने दिल से निकाल देते हैं क्या ये कालक दिल की स्याही ये इस बात की गमाजी करती है कि हमारा दिल इतना क्या कहना चाहिए दीन से और अल्लाह के अहकाम से दूर हो चुका है कि उससे मुनवर नहीं है ये किसी ने क्या ख़ूब कहा है कि ज़मज़म नाल कलक नहीं धुल दी पाँ में गोता है ये दिल की कालक तो ज़मज़म के पानी से भी नहीं धुल सकती चाहे इसमें तू गोता मार मार कर नहा ले दिल की इस स्याही का दिस की इस कालक का सिर्फ़ एक ही इलाज है और वो इलाज है कुरान जब हम ख़त्म करते हैं आखिर में दुआ लिखी हुई है अल्लाह मनवर कुलूब ना बिल्कुर लज़ीम ए अल्लाह हमारे कुलूब को इस कुरान अज़ीम के ज़िक्र से मुनवर करते हैं अल्लाह मुझे भी और आपको ये तोफ़ी दे कि अल्लाह हमारे कल्ब भी क़ुरान के त्लुक़ से कुरान को पढ़ने से कुरान परमल करने से मनवर हो जाएँ अल्ला आमीन अल्लाह मामीन वमा अलैना अल्लाबलाग وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين